ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਲਿਵਿੰਗ ਇੰਡੀਆ ਨਿਊਜ਼ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਜੀ ਆਇਆਂ। ਮੈਂ ਹਾਂ ਨਵਨੀਤ ਸਿੰਘ ਵਧਵਾ। ਲਗਾਤਾਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਿਆਸੀ ਗਰਮੀ ਨੂੰ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਸਮਝ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਘੁੰਮ ਰਹੇ ਹਾਂ ਔਰ ਕਾਰ 'ਚ ਸਰਕਾਰ 'ਚ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਂ ਸੰਗਰੂਰ। ਸੰਗਰੂਰ ਤੋਂ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਉਮੀਦਵਾਰ ਅਰਵਿੰਦ ਖੰਨਾ ਜੀ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ। ਖੰਨਾ ਸਾਹਿਬ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਜੀ ਆਇਆਂ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਨਵਨੀਤ। ਬਹੁਤ ਲੰਬਾ ਸਮਾਂ ਐਕਟਿਵ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਤੋਂ ਦੂਰ ਰਹੇ। ਪੰਜ ਸੱਤ ਸਾਲ ਦੂਰ ਰਹੇ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਹਨੂੰ ਸਿਆਸਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੰਬਾ ਸਮਾਂ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ, ਪਰ ਇਹ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਾਪਸ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸਿਆਸਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਕਟਿਵ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ? ਨਹੀਂ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗ ਰਿਹਾ, ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਸੋਚਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਸਹੀ ਡਿਸੀਜਨ ਲਿੱਤਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮਾੜੇ ਆ ਐਂਡ ਇੱਥੇ ਬਹੁਤ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈਗੀ। ਐਂਡ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਮੈਂ ਸਾਡੀ ਜੋ ਪਾਰਟੀ ਹੈ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ, ਉਹ ਇਹ ਜੋ ਮਸਲੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਉਹਦਾ ਹੱਲ ਕੱਢ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਹੈ ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਜੋ ਮਸਲੇ ਹਨ ਸੈਂਟਰ ਦੀ ਮਦਦ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੱਲ ਨਹੀਂ ਕੱਢ ਸਕਾਂਗੇ। ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਵਾਪਸ ਆ ਗਿਆ, ਬਹੁਤ ਮੈਨੂੰ ਪਿਆਰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ, ਸਤਿਕਾਰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਔਰ ਮਾਹੌਲ ਬਣੇਗਾ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਪਿਆਰ ਸਤਿਕਾਰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਲੋਕਾਂ ਦਾ, ਪਰ ਸ਼ਾਇਦ ਕਈ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਹਜ਼ਮ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਅਰਵਿੰਦ ਖੰਨਾ ਵਾਪਸ ਆ ਗਏ। ਹਾਂ ਦੇਖੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਪੁਰਾਣੇ ਸਾਥੀ ਨੇ ਉਹ ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਲੜ ਰਹੇ ਨੇ, ਪਰ ਮੇਰਾ ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਇਹ ਸਮਝਣਾ ਚਾਹ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇਸ ਫੈਸਲੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਲੋਕ ਸਵਾਗਤ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਵਿਰੋਧੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਇੱਕ ਤਕਲੀਫ ਹੈ ਕਦੇ ਜ਼ਾਹਰ ਕੀਤੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਿਛਲੇ ਕੁਝ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਨਹੀਂ ਦੇਖੋ, ਮੇਰੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਕਹਿਣ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਅਤੇ ਕੀ ਕਹਿ ਦੇਣਗੇ ਹੁਣ ਜੋ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋ ਅੱਜ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਸੰਗਰੂਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਲੋਕ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਸੀ ਪਹਿਲੇ ਤੋਂ, ਹੁਣ ਟੁੱਟ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਮੇਰੇ ਕੰਨੀ। ਕਿਉਂ ਟੁੱਟ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਹੈ? ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵਿਛੜਦਾ, ਮੈਂ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਡੀਲਿੰਗ ਕਰਦਾ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਗੱਲ, ਅਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਲੋਕ ਜੁੜਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਉਹ ਵਾਪਸ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਉਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜੁੜਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਤਾਂ ਇਹ ਤਾਂ ਜੋ ਹੈ ਸੋ ਹੈ। ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਨੇ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕਿ ਸੰਗਰੂਰ ਦੇ ਲੋਕ ਅਰਵਿੰਦ ਖੰਨਾ ਨਾਲ ਜੁੜਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਜਾਂ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਨਾਲ? ਦੋਨੋਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਹਾਲੇ ਦੇਖੋ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਇਹ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਹੈ ਕਿ ਆਪਾਂ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਹੈ ਕਿ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਇੰਨੀ ਸੀਟਾਂ 'ਤੇ ਲੜ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਆਪਣਾ ਕੈਂਡੀਡੇਟ, ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਟੈਸਟ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਹਾਲੇ ਬੀਜੇਪੀ ਨੂੰ, ਪਰ ਲੋਕ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜੁੜਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਵਰਤ ਕੇ ਦੇਖਿਆ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਅਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਲੋਕ ਚਾਹੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਚਾਹੇ ਪਾਰਟੀ ਨਾਲ ਜੁੜੇ, ਸੇਮ ਹੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਚਾਹ ਰਿਹਾ ਕਿ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਜਾਣ ਦਾ ਫੈਸਲਾ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਸਹੀ ਸਮੇਂ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਫੈਸਲਾ ਲਿਆ, ਇਸ ਵਾਰ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਅਲਾਇੰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵੱਡੇ ਭਰਾ ਵਾਲੀ ਭੂਮਿਕਾ 'ਚ ਹੈ, 65 ਸੀਟਾਂ 'ਤੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜ ਰਹੀ ਹੈ, ਕਈ ਹੋਰ ਸੀਟਾਂ 'ਤੇ ਵੀ ਸਿੰਬਲ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਨੇ, ਜੋ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਪਿਛਲੇ 1.5 ਸਾਲ 'ਚ ਬਣੀ ਹੈ, 7.5 ਸਾਲ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਾ ਸਮਾਂ ਕੇਂਦਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ, NDA ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਹੋਇਆ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿਛਲੇ 1.5 ਸਾਲ 'ਚ ਖੇਤੀ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜੋ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਬਣੀ ਔਰ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਦਾ ਹਲਕਾ ਜਿਹਨੂੰ ਕਿ ਟਿਪੀਕਲ ਐਗਰੀਕਲਚਰ ਬੈਲਟ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਦੋ ਸ਼ਹਿਰ ਨੇ ਭਵਾਨੀਗੜ੍ਹ, ਸੰਗਰੂਰ, ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਸਾਰੇ ਪਿੰਡ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਕੀ ਨੇ ਲੋਕ, ਕਿਸਾਨ ਕਹਿੰਦੇ ਕੀ ਨੇ? ਦੇਖੋ, ਆਪਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਹਾਂ, ਸਾਡੇ ਦਿਲ ਵੱਡੇ ਆ, ਇੱਕ ਵਾਰ ਤੋਂ ਹਰੇਕ ਦੀ ਗਲਤੀ ਮਾਫ਼ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਾਨੂੰਨ ਵਾਪਸ ਲਿੱਤੇ ਹੈ, ਮਾਫ਼ੀ ਵੀ ਮੰਗੀ ਹੈ, ਆਪਣੀ ਹਮਦਰਦੀ ਵੀ ਜ਼ਾਹਿਰ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਮੈਂ ਸਮੇਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਚੇਂਜ ਹੋਣੀਆਂ, ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਮਾਫ਼ ਕਰਨਾ ਹੈ ਸਾਨੂੰ, ਐਂਡ ਲੋਕ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਆਪਾਂ ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਐਸੇ ਕਾਨੂੰਨ ਨਹੀਂ ਕੱਢੇ ਸੀ। ਐਂਡ ਮੈਂ ਤਾਂ ਦੇਖੋ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਵਿੱਚ ਜਦ ਇਹ ਕਾਨੂੰਨ ਵਾਪਸ ਹੋ ਗਏ ਸੀ ਤਦ ਹੀ ਆਇਆ, ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਯਕੀਨ ਹੈ ਕਿ ਐਸੀ ਕਾਨੂੰਨ ਕਦੀ ਦੁਬਾਰਾ ਨਹੀਂ ਆਉਣਗੇ, ਔਰ ਮੈਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਰਾਹੀਂ ਇਹ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਤਾਂ ਪੂਰਾ ਪੈਰਾ ਦੇ ਕੇ ਦੇਖਾਂਗਾ ਕਿ ਐਸੀ ਕਦੀ ਵੀ ਗਲਤੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਸਾਡੇ ਤੋਂ। ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਮਸਲਾ ਹੁਣ MSP ਵਾਲੀ ਕਮੇਟੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਵੀ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਹ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਸਾਫ਼ ਕਰਤਾ ਕਿ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਸ 'ਤੇ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਕੰਮ ਕਰੇਗੀ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ BJP ਦਾ ਜੋ ਇੱਕ ਕੈਡਰ ਹੈ ਮਾਲਵੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਹਿਲੇ ਅਲਾਇੰਸ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਇੱਥੇ ਮਜ਼ਬੂਤ ਰਿਹਾ ਜਾਂ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਹੀ ਲੜਦਾ ਰਿਹਾ ਸ਼ਹਿਰੀ ਇਲਾਕਿਆਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ, ਕਿ ਉਹ ਐਕਟਿਵ ਹੋ ਪਾਏਗਾ? ਤੁਸੀਂ ਹਾਲਾਂਕਿ ਲਗਾਤਾਰ ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਆਪ ਦੇ ਲੋਕ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਲਗਾਤਾਰ ਵਾਪਸ ਜੁੜ ਰਹੇ ਨੇ, ਪਰ BJP ਦੇ ਕਾਡਰ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਐਕਟਿਵ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ? ਦੇਖੋ, ਜੇ 2002 ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਇੱਥੇ MLA ਬਣਿਆ ਸੀ ਸੰਗਰੂਰ ਤੋਂ, ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਵੀ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ ਕੋਈ ਕਾਡਰ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਕਾਂਗਰਸ ਕਦੀ ਪਹਿਲੇ ਇੱਥੇ ਇਸ ਇਲਾਕੇ 'ਤੇ ਜਿੱਤ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਈ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਜੋ ਬੇਅੰਤ ਸਿੰਘ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਤਾਂ ਉਹ ਤੋਂ ਕੋਈ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਦੀ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ ਕਾਡਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਇੱਥੇ, ਮੈਂ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ ਕਾਡਰ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ, ਅਤੇ ਐਸਾ ਕੋਈ ਸਮੱਸਿਆ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕਾਡਰ ਤੋਂ ਪੈਦਾ ਹੋ ਸਕਦੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਕਰੋ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵਿਛੜੋ, ਤਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁਆਇਨ ਕਰਨਾ, ਲੋਕਾਂ ਤੋਂ ਪਿਆਰ ਸਤਿਕਾਰ ਦੇ ਮੌਕੇ। ਸਵਾਲ ਖੜੇ ਹੁੰਦੇ ਖੰਨਾ ਸਾਹਿਬ, ਪਤਾ ਵਿਰੋਧੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਖੰਨਾ ਸਾਹਿਬ ਇਲੈਕਸ਼ਨ 'ਚ ਆਏ ਨੇ, ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦਿੱਲੀ ਚੜੇ ਜਾਣਾ, ਆਪਣੇ ਵਪਾਰਾਂ ਨੂੰ ਸੰਭਾਲ ਲੈਣਾ, ਲੋਕ ਕਿਤੇ ਕੋਲ ਜਾਣਗੇ?
देखो जो मैं 14 साल लोगों ने नहीं भुलिया था ना लोगों ने मैंने भुलिया तो किमें भूल जाएंगे लोग। नंबर एक गल, दूजी गल ये है कि मैं मेरे सारे जो बिजनेस से हूँ मेरे बेटे संभाल रहे, मैं बिजनेस मैं उन्होंने मुक्ति देती है, मैं जाके अपनी जो पैशन है वो लोगों की सेवा है, पंजाब की सेवा है, पंजाब में इस हालात तो कढ़न की गल हैगी। समा दसेगा पर मैं तुहानू विश्वास नाल कह सकता कि हुण मैं इत्थे हाँ और पंजाब नूं आपां बचावांगे, भारतीय जनता पार्टी पंजाब नूं बचाएगी। जदों इस संगरूर की गल की जाती है ना तो सब तो वड्डा चर्चा का जिक्र हो जाता जी भगवंत मान ते आम आदमी पार्टी। तुसीं अपनी फाउंडेशन राही जिवें मैं लोगों नाल गल कई जगह की कहिंदे कि जी अपनी फाउंडेशन राही लगातार सेहत तों लैके खन्ना साहब पहला काम करदे हो, हुण जो सिचुएशन है इलैक्शन किते ना किते उस पार्टी ने लिया के अपने एजेंडे से खड़ा कर दिता है। हर पास गल लोग कहते जी एजुकेशन से कम होना चाहिए, हेल्थ से कम होना चाहिए, थानू लगता है कि शायद वो कैप्चर कर गए इशूज नू, बाकी इशूज की उन्नी ज्यादा गल ही नहीं हो रही है? नहीं देखो मेरे मुताबिक मुख मुद्दा पंजाब का है इंपलॉयमेंट। पहले तो आप इंपलॉयमेंट क्रिएट करिए, इन्हें लड़के साडे बच्चियां बेरोजगार बैठी हैं डिग्रिया दे नाल कट डिग्रिया दे नाल, पहले तो वह हल कटना आप पहले प्रायोरिटी तो मेरे ख्याल में आप जब तक इतने रोजगारी नहीं पैदा करा एक होर पूरी पीढ़ी सदी आप खोजने तो इंपलॉयमेंट नंबर वन एजेंडा है। नंबर टू मेरा एजेंडा हैगा हेल्थ केयर, तो नंबर थ्री हैगा एजुकेशन। देखो एजुकेशन चलो बहुत माड़ा हाल है सरकारी स्कूलों का, सरकारी कॉलेजों का, साडे डिस्पेंसरियां का, साडे डिस्ट्रिक्ट लेवल के हॉस्पिटल का, वो तो करना ही करना है, पर पहली चीज़ सानू जो करनी है वो सानू इंपलॉयमेंट क्रिएट करनी है। उपराले उपराले सेंटर नाल गल करनी पैनी है, कोई इंसेंटिव देने पैने सेंटर नू, जिमें बद्दी दे विच दित्ता है या जम्मू दे विच दित्ते हैं, इस तरीके नाल इंडस्ट्री नू इंसेंटिव देने पैने। एंड मेरे ख्याल में इंडस्ट्री तैयार है आने वास्ते, पर उन्होंने जो थोड़ा जहाँ आप हैंड होल्डिंग कर लिए तो खुशी नाल लोग आने। बीजेपी लीडर्स ने कहते हैं कि पंजाब की इंडस्ट्री हूँ यूपी जाना चाहती है क्योंकि इतने लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन को लेकर सवाल करें। जो अभी डबल इंजन तुम तो आप व्यापारी हो कारोबार करते हो, जो डबल इंजन सरकार की अभी गल करने थोड़ा लगता है कि वाकई व्यापारियों के कारोबारियों की एक वड्डा डर है कि पंजाब च इन्वेस्ट करिए या ना करिए? 100% और ये लॉ एंड ऑर्डर करके नहीं है, वो जो डर है एक्सटॉर्शन करके। मेरे बहुत दोस्तों के कोल फैक्ट्रीज आए थे जो मिड लैवल दे के, मेरे तो लुधियाने में वड्डे पद्धर से भी मेरे दोस्त हैं जिन्हों के कोल फैक्ट्रीज हैं, वो वड्डे पद्धर के लोग तो उन्होंने काम करने का तरीका आता है, पर जो साडे मिड लैवल के जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं उन्होंने तो एक्सटॉर्ट किया जाता है। सरकार तो यह सोचती है कि ये उन्होंने फैक्ट्रिया कि जी साढ़े 20 बंदे ला लो, साढ़े 25 बंदे ला लो, सानू यह दे दो जी वो कर दो, तो एक्सटॉर्शन। तो इस करके कोई छोटे पद्धर का बिजनेसमैन इतने बिजनेस नहीं लाना चाहता क्योंकि उन्होंने एक्सटॉर्शन ही नहीं होंगी है, तो यदा एक्सटॉर्शन प्रति यह तो एक्सटॉर्शन प्रति सानू करना, ये लॉ एंड ऑर्डर नहीं है, ये तो जो सरकारी जो इन्हों जिस तरीके ट्रीट करते वो पाले सानू करना पैना कंट्रोल करना पैना। एक होर वड्डा मसला आ जाता है जो अलायंस की गल होती है तो सब तो वड्डी चर्चा है कि आम आदमी पार्टी ने सीएम फेस अनाउंस करता खन्ना साहब, कांग्रेस ने भी करता, बीजेपी हालांकि कहती है कि असं उस सूबे कदम सीएम फेस अनाउंस नहीं करते जिते साथी सरकार नहीं, वो बाद च लीडर तय करते हैं, पर जो अलायंस की गल होती है तो उन्होंने लगता है कि घट्टो घट फेस के नाल ही जाना चाहिए? नहीं आई थिंक पंजाब के हले माहौल ठीक है, लोग नरेंद्र मोदी जी के जो प्राप्तियां नैशनल पद्धर से उन्होंने देख के वोट पाएंगे, लोगों को समझ है कि अज पंजाब नू इस सिचुएशन से जे आप कढ़ सकते तो कल नरेंद्र मोदी जी उन्होंने कैबिनेट की जो सोच है वो कढ़ सकती है। तो आई थिंक ये बीजेपी वास्ते बिकॉज आप नवे हैं इन द सेंस कि आप इन्नी सीटा पर लड़ रहे हैं इलेक्शन और अपने अपने दावे ते अपने दम पर लड़ रहे हैं, इस करके मैंने नहीं लगता कि सानू कोई सीएम फेस ऐलान करने की लोड़ है, जब टाइम आऊगा तो आप करा। एक सवाल है बड़ा पिछले कई दिनों तो कई बीजेपी जो लीडर जाते रहे क्या जाते कि जी डंडे के जोर से पंजाब च लीडर बीजेपी ज्वाइन कराए जा रहे हैं, जो तुम ज्वाइन की उदो भी कहा गया कि कारोबार ने शायद हो सकता है किसी तरह का कोई डर हो या डर विखा के भारतीय जनता पार्टी शामिल कराया गया होगा? ये तो नहीं ना ये जो होंगे ना अनपढ़ लोग जिन्होंने जिन्हों की मेरे ख्याल में सोच खराब है वो ये गल करते। मैंने कोल तो भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस पार्टी भी मेरी बिंदिया कर दी सी कि आके ज्वाइन कर जाओ, सारे आए लीडरशिप अकाली दल भी आए मेरे को, तो मेरे को प्रेशर सीगा, मैं तो प्यार सत्कार नाल आया, मैं तो आज पंजाब नू मैं लगता है कि मैं सही डिसीजन लिता और पॉलिटिक्स जो आज पंजाब दी हालात हैं
उस हालात तो मैंने लगता है कि बीजेपी सानू बचा सकती है, मेरे से तो कोई प्रेशर नहीं। हालात हालात क्यों थोनू लगता है खराब ने? मैं मतलब वैसे पंजाब के तौर पर भी या जो मौजूदा सरकार है कांग्रेस पार्टी की जो कि हम चलो इलेक्शन मोड से आ गए हैं, किन्ने को थोनू चेंजेस नजर आते हैं थोड़े समय की कांग्रेस और आज की कांग्रेस के बीच? बेड़ा गर्क है, खत्म है, 40 चोर है, सारिया ने चोरी इन्नी की है सारिया ने कि हाल देख लो पंजाब का। तुसी ये मैं दसो करप्शन तो हद पार करती है। तुसी डिवेलपमेंट प्रति आप गल करते हैं, डिवेलपमेंट प्रति सरकारी हस्पतालों का हाल देख लो, साढ़े संगरूर डिस्ट्रिक्ट हस्पताल का देख लो, ब्लॉक लैवल जो PCH का हस्पताल है वह देख लो फिनिश्ड है, स्कूलों का हाल देख लो, कॉलेजों का हाल देख लो फिनिश्ड है, कितने विकास हुआ है? अपने जो मेरे जो विरोधी उम्मीदवार हैं उन्होंने पूछो कहना विकास सड़क बनाई है, विकास सड़क तो चार परिवार का फायदा हुआ, एक बरेटे तो आंदा, एक बठिंडे तो आंदा, एक अमृतसर तो आंदा, एक पटियाले तो आंदा। हाँ इन्हों पता है सारे किने किने की करप्शन की है? करप्शन तो हुई है, पर देखो खन्ना साहब सवाल वो भी आ जाता है कि जो हम तुम लोगों के विचकार जा रहे हो कैप्टन साहब थोड़े नाल ने, सवाल कांग्रेस पार्टी से है कैप्टन साहब की लीडरशिप से? नहीं मेरे ख्याल में सारे लीडरशिप से, जे कैप्टन साहब गलत से तो कैप्टन साहब ने पहले क्यों नहीं कटिया? मेरा तो यह सवाल है, मेरा उल्टा सवाल है, जे कैप्टन साहब गलत से तो 4.5 साल क्यों लगे? क्योंकि 4.5 साल इन्होंने ठगियां मारी हैं, ठीक है। कैप्टन साहब ने जहाँ तक मैनू जो मैनू सूचना है कैप्टन साहब ने 2-3 बार इनू चेंज करने की कोशिश की सी, बट हाईकमांड दिल्ली के जो हाईकमांड है कांग्रेस पार्टी की उन्होंने उन्हें चेंज नहीं होन दिता। तुहानू पता है कि दिल्ली वाले ने हमेशा कैप्टन साहब न थले दिखाने की कोशिश की है, क्योंकि दिल्ली वाले महसूस होंगे कि कैप्टन साहब कांग्रेस तो वड्डे हैं। पंजाब च कांग्रेस मतलब कैप्टन अमरिंदर सिंह? हाँ नहीं, कांग्रेस पार्टी तो कुछ भी नहीं है कंपेयर टू कैप्टन अमरिंदर सिंह, तो उन्होंने हमेशा कैप्टन साहब थले लाने की कोशिश की, कभी मौका नहीं मिले। इन्होंने मिलकर जो कैप्टन साहब ने जारी कई बार भी गल की होनी है दिल्ली की यार ये मैं चेंज करना चाहता एवं, उन्होंने चेंज नहीं होने दिता, तो कला CM की करेगा? और वो तो सारा ठीक रहा कैप्टन साहब से फोड़ दे, तुम कहते हो कि कारगुजारी ही हाईकमांड के करते सारा कुछ हो रही कैप्टन ओ हाईकमांड दिल्ली वाली हाईकमांड? हाँ दिल्ली, मैं तो कहना पर हुण जिहड़ा सवाल 111 दिन नूं लैके करदे है वह कहिंदे कि कैप्टन साहब पौने 5 साल काम करदे तो सानूं बदलन दी लोड़ नहीं सी, असी 111 दिनां च पंजाब चो करता जो इतिहास छूट तां किसे ने नहीं कीता। इन्हां ने कीता की है? इन्हां ने ऐलान कीते ने, ऐलान करना तो बड़ा सौखा काम है, ऐलान करना उन्हें सिरे चढ़ाना। मैनूं एक गल दस दो जो चन्नी साहब ने पिछले 101 दिन च कीती है जो सिरे चढ़ी होवे, कोई ऐलान सिरे नहीं चढ़िया। उन्होंने कमिटमेंट आप ये कर देंगे किसानों वास्ते, ये कर देंगे गरीबों वास्ते, ये कर देंगे SC वास्ते, ये कर देंगे, पर सच्चाई ना सिरे कौन सी गल चढ़ी है? कोई भी नहीं। अखीला सवाल क्योंकि तुसी भी लोकां जाना हाँ हाँ विचरना, मुकाबला कितना को टफियां लग किस तरह दा थानू नजर आ? मुकाबला तो टफ है, सारे पार्टीज अपना पूरा हल्लाशाही नाल चल रहे हैं और समा दसेगा कि मैं चल रहा है। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू जी, थैंक यू जी। भारतीय जनता पार्टी के संगरूर तो उम्मीदवार अरविंद खन्ना साडे नाल जो कि कह रहे हैं कि मुकाबला तो जंग और सियासत के हमेशा तो टफ होता है, बाकी कह रहे हैं कि डॉक्टर की सरकार जी आती है तो पंजाब नूं अगे लैके जावांगा। इजाजत दिओ, सत श्री अकाल।